बंधुकोण बदलुवा ऋतु कारण अनेक लोक थंडा काश भली समस्या होता है। जदि आपण भी सेमिति समस्या पड़ते तेज आज भिडियो आपण आज भिडियो में आपण सहित एमती एक होम रेमेडी शेयर करुच्ची जहाँकि थंडा काश को दूर करने एवं आपणकर इम्यूनिटी को बढ़ावाई बहुत अधिक लाभदायक अटे। तेबे चलतु जानिबा आज रेमेडी को आम केमिति बनाइबा एवं यार सेवन किपरि करिबा। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। एथिपाई आपनकु प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे अदा। एठारे मु 100 ग्राम अदार प्रयोग करुअछि। अदा आपणकर थंडा काश को दूर करने पाई बहुत अधिक बेनिफिशियल अटे। जदि आपण अदार रेगुलारली यूज करती तेबे आपनकु एते सहजरे थंडा काश भली समस्या होई न थाए। अदा को भल भाव सफा करी आपण ताहार प्रयोग करंतु। एबे आपण एहाकु गैस रे अल्प सेकी नियंतु। एहाकु अल्प पोड़ी एहार प्रयोग करिबा द्वारा एहार प्रभाव द्विगुणित होई थाए। एहिपरि एहार प्रयोग करिबा द्वारा यह बहुत भल काम करि थाए। जेबे आपण एहार प्रयोग करिवे देखिबे आपणकु जेते भी पुराना थंडा काश भली समस्या थाउ ताहा संपूर्ण भाव ठीक होई जिवो। धीमा आंचरे आपण एहाकु फ्राए करंतु। सेते पर्यंत आपण एहाकु फ्राए करंतु जेते पर्यंत एहार चोपा कला न होई जिवो। एबे आमे एहाकु भल भाव धोई देबा जेमिति एहार पोड़ी जाइतिबा चोपा एथिरु बाहर जिवो। एहिपरि भल भाव धोइबा द्वारा एथिरु अधा चोपा मध्य बाहर जिवो। भल भाव धोई सारिला परे आपण छुरी साहाय्य एहार समस्त चोपा को भल भाव काढ़ी दियंतु। एहाकु फ्राए करिबा द्वारा यह सॉफ्ट होई जिवो। अदार प्रकृति गरम होई थाए। जदि आमे एहाकु एहिपरि फ्राए करी प्रयोग करिबा तेबे एहा आम शरीर को कौनसी क्षति पहुँचाई न थाए। देखंतु मो अदा को भल भाव छेची देली। अदा देह पाई बहुत गरम होई थाए। सेथिपाई अनेक लोक यह खाइबा को पसंद करंती नाही। हेले आज मु आपनक सहित जे रेमेडी शेयर करुअछि ताहाकु जदि आपण प्रयोग करिवे तेबे एहा आपनकु कौनसी प्रकार क्षति पहुँचाई न थाए। अदा को भल भाव छेली सारिला परे आपण ताहाकु एहिपरि छोट छोट पीस रे काटी दियंतु। एबे आमे एहाकु ग्राइंडिंग करी एहार एक पेस्ट प्रस्तुत करिबा। सेथिपाई आपण एक ग्राइंडिंग जग नियंतु। एबे सेथिरे आपण काटी रखिथिबा अदा को पकांतु। एबे आपण एथिरे गोलमरीच पकांतु। 1 चमच गोलमरीच आपण एथिरे प्रयोग करंतु। गोलमरीच पुराना थंडा काश भली समस्या को ठीक करि थाए। एबे आपण एथिरे एमिति एक छोट खंड डालचीनी पकांतु। तापर आपण एथिरे 4 ରୁ 5टी लवंग पकई दियंतु। यह भी आम स्वास्थ्य पाई बहुत लाभदायक होई थाए। जदि आपणकर छाती रे बहुत दिनरू कफ जमी होई रही अछि यह ताहाकु काढ़ी थाए। एबे आपण एथिरे 1 ରୁ 2 चमच पानी देई एहाकु भल भाव ग्राइंडिंग करि दियंतु। देखंतु मो एहाकु भल भाव ग्राइंडिंग करि देली। एबे आपण एक पात्र गैस रे बसांतु। एबे आपण जे अदा पेस्ट बनै रखिथिले एथिरे पकई दियंतु। अदार फायदा विषय रे प्रायतः समस्त को जानाथिबो। जदि आपण खंडे अदा प्रतिदिन चाह सहित सेवन करंती तेबे आपणकर गला एते शीघ्र संक्रमण हेबो नाही बा थंडा काश भली समस्या हेबो नाही। एहा एक बहुत भल इम्यूनिटी बूस्टर होई थाए। एबे आमे एथिरे गुड़र प्रयोग करिबा। आपण एथिरे 100 ग्राम गुड़र प्रयोग करंतु। गुड़ मध्य आम शरीर पाई बहुत भल होई थाए। यह भी आम थंडा काश को दूर करने पाई बहुत भल होई थाए। साथी रे यह बहुत हेल्दी होई थाए। यह भी एक बहुत भल इम्यूनिटी बूस्टर होई थाए। एठारे आमे गुड़र अधिक प्रयोग करिबा कारण बहुत लोकंकु अदार टेस्ट भल लागि न थाए। यहाकु आपण छोट पिला को मध्य देई पारिबे। छोट बड़ समस्ते यार प्रयोग करि पारिबे। केमिति यार सेवन करिबे ताहा वीडियो शेष रे आमे जानिबा। सेथिपाई वीडियो को शेष जाए निहाती देखंतु। धीमा आंचरे आपण एहाकु बनांतु। देखिबे धीरे धीरे गुड़ मेल्ट हेबाकु लागिबो। एथिरे पानीर प्रयोग करिबार आवश्यकता नाही। धीमा आंचरे आपण एहाकु फुटांतु। देखिबे 5 मिनिट भितरे गुड़ संपूर्ण मेल्ट होई जिवो। एबे आमे एथिरे आउ किछि सामग्रीर प्रयोग करिबा जहा इम्यूनिटी बूस्टर रो काम करिथाए। फलरे एही रेमेडी आहुर अधिक इफेक्टिव होई जिवो। सर्वप्रथमे आपण एथिरे आधा चमच गुजराती गुंड मिसांतु। यह आम हजम पाई बहुत भल होई थाए। एही रेमेडीर प्रयोग करिबा तेबे आपनकु
ଗ୍ୟାସ୍ ଏସିଡ଼ିଟି କିଛି ବି ହେବ ନାହିଁ। ଏବେ ଆମେ ଏଥିରେ ଅଧା ଚାମଚ କଳା ଲୁଣର ପ୍ରୟୋଗ କରିବା। ଲୁଣ ଆମ ଗଳା ପାଇଁ ବହୁତ ଭଲ ହୋଇଥାଏ। ଏହା ଆଣ୍ଟିବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ହୋଇଥାଏ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଯେବେ ଆମର ଗଳା ସଂକ୍ରମଣ ହୋଇଥାଏ ତେବେ ଆମେ ଲୁଣ ପାଣି ଗାର୍ଗଲିଂ କରିଥାଉ, କାରଣ ଏହା ଆଣ୍ଟିବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ହୋଇଥାଏ। ଏବେ ଆମେ ଏଥିରେ ଅଳ୍ପ ସନ୍ଧେବ ଲୁଣର ପ୍ରୟୋଗ କରିବା। ଏହା ଆପଣଙ୍କୁ କୌଣସି ବି ପୁଟୁଳି ବଣିଆ ଦୋକାନରୁ ବହୁତ ସହଜରେ ମିଳିଯିବ। ଏବେ ଆମେ ଏଥିରେ ଅଧା ଚାମଚ ହଳଦୀ ଗୁଣ୍ଡ ମିଶାଇବା। ହଳଦୀ ମଧ୍ୟ ଆଣ୍ଟିବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ହୋଇଥାଏ। ବହୁତ ଭଲ ଇମ୍ୟୁନିଟି ବୁଷ୍ଟରର କାମ କରିଥାଏ। ସାଥିରେ ଜୀବାଣୁକୁ ମାରିଥାଏ। ଏବେ ଆମେ ଏଥିରେ 1 ଚାମଚ ଜିରା ଗୁଣ୍ଡ ମିଶାଇବା। ଜିରାକୁ ଭାଜି ଗୁଣ୍ଡ କରି ଆପଣ ଏଥିରେ ପ୍ରୟୋଗ କରନ୍ତୁ, ଯାହା ଡାଇଜେସନ୍ ପାଇଁ ବହୁତ ଭଲ ହୋଇଥାଏ। ଯଦି ଆପଣ ଏହି ରେମେଡ଼ିର ସେବନ କରିବେ ତେବେ ଏହା ଆପଣଙ୍କର କୌଣସି ପ୍ରକାରର କ୍ଷତି କରିବ ନାହିଁ ଏବଂ ଭଲ ଭାବରେ ଡାଇଜେଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ। ଜିରା ଗୁଣ୍ଡର ପ୍ରୟୋଗ କରିବା ଦ୍ୱାରା ଏହି ରେମେଡ଼ିର ଟେଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ ବଢ଼ିଯିବ। ଏବେ ଆପଣ ଏହାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ମିଶାନ୍ତୁ। ଏହାକୁ ଆପଣ ଷ୍ଟୋର କରି ରଖିପାରିବେ। ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଥଣ୍ଡା କାଶ ଭଳି ସମସ୍ୟା ସର୍ବଦା ରହୁଅଛି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏହା ରାମବାଣ ଘରୋଇ ଉପଚାର ଅଟେ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏହାକୁ ଆମେ ଭଲ ଭାବରେ ଗାଢ଼ା କରିଦେଲେ। ଏବେ ଆପଣ ଏହାକୁ ଏକ ପାତ୍ରକୁ କାଢ଼ି ଦିଅନ୍ତୁ। ଏବେ ଆପଣଙ୍କର ଏହି ରେମେଡ଼ି ବନି ପ୍ରସ୍ତୁତ। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଏଥିରେ ଲେମ୍ବୁ ରସର ପ୍ରୟୋଗ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବେ। ତାହା ମଧ୍ୟ ଆଣ୍ଟିବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ଅଟେ। ଏବେ ଜାଣିନିଅନ୍ତୁ ଆପଣ ଏହାର କେମିତି ସେବନ କରିବେ। ଆପଣ ଏଥିରୁ 1 ଚାମଚ ସେବନ କରନ୍ତୁ। ଦିନର କୌଣସି ସମୟରେ ଆପଣ ଏହାର ସେବନ କରିପାରିବେ। ଯଦି ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଦେଉଛନ୍ତି ତେବେ କେବଳ ଅଧା ଚାମଚ ଆପଣ ଏଥିରୁ ସେମାନଙ୍କୁ ଦିଅନ୍ତୁ। ହେଲେ ବଡ଼ ଲୋକମାନେ 1 ଚାମଚ ଏଥିରୁ ସେବନ କରିପାରିବେ। ହେଲେ ଧ୍ୟାନ ରଖନ୍ତୁ, ଏହାକୁ ଖାଇବା ପରେ ପାଣିର ସେବନ ଭୁଲରେ ବି କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, ଯେମିତି ଏହା ତାହାର ପ୍ରଭାବ ଦେଖାଇପାରିବ। ହେଲେ ଏହାକୁ ଖାଇ ତୁରନ୍ତ ଯଦି ଆପଣ ପାଣିର ସେବନ କରିନେବେ ତେବେ ଏହା ତାହାର ପ୍ରଭାବ ଠିକ୍ସେ ଦେଖାଇ ପାରିବ ନାହିଁ। ଯଦି ଆପଣ ଥଣ୍ଡା କାଶ ପାଇଁ ଚିନ୍ତିତ ତେବେ ଆଜିର ଏହି ରେମେଡ଼ି ନିହାତି ଥରେ ଟ୍ରାଏ କରି ଦେଖନ୍ତୁ ଏବଂ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଯେତେ ସମ୍ଭବ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। ତେବେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏହି ଭିଡ଼ିଓଟି କିପରି ଲାଗିଲା ଆମକୁ ନିଶ୍ଚୟ କମେଣ୍ଟ କରି ଜଣାନ୍ତୁ ଏବଂ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ। ଧନ୍ୟବାଦ।